दोस्तों आपको पता है पटाखे दो प्रकार के होते हैं, अच्छे पटाखे और बुरे पटाखे। आप कहेंगे भाई पटाखे तो पटाखे होते हैं, उसमें अच्छे और बुरे क्या? जी हाँ, हम आपको समझाएंगे कि अच्छे और बुरे पटाखे के मायने क्या हैं। पहले बात करते हैं अच्छे पटाखों के बारे में। वे पटाखे जो अंग्रेजी नववर्ष हो, क्रिसमस हो, ईद आदि त्यौहार हो तथा नेताओं की जीत पर फोड़े जाते हैं, उन्हें अच्छे पटाखे बोला जाता है। इन पटाखों को फोड़ने से भाईचारा बढ़ता है, सौहार्द बढ़ता है, अमन चैन बढ़ता है तथा पर्यावरण की शुद्धि होती है एवं शांति का वातावरण निर्मित होता है। अब बात करेंगे बुरे पटाखों की। ये पटाखे आमतौर पर हिंदुओं का दीपावली नामक एक त्यौहार पर चलाए जाते हैं। इनसे बहुत मात्रा में ध्वनि प्रदूषण के साथ अशांति बढ़ता है, साथ में वायु प्रदूषण खतरनाक स्तर पर बढ़ जाता है। तो दोस्तों अच्छे और बुरे पटाखों के बीच में जो भेद है उसको समझ गए ना? आइए इसको और अच्छे से जानते हैं। अभी 2 दिन पहले एफएम पर सुबह से बार बार दिल्ली की मुस्लिम पर्यावरण मंत्री ने दीपावली पर अपील किया कि पर्यावरण की रक्षा के लिए पटाखे ना चलाएं। भाई हम भी पटाखों की समर्थक नहीं हैं, लेकिन क्या सारे पर्यावरण की ठेकेदारी हम हिंदुओं की है? क्या सारे लोग की सलाह हमारे लिए ही है? हम खुद समझदार हैं, पर्यावरण के लिए क्या अच्छा है हम खुद समझ सकते हैं। लेकिन क्या इसी मुस्लिम मंत्री ने बकरीद पर अपील की थी कि बकरे हो या गाय हो उसको मत काटो, उससे भी पर्यावरण की हानि होती है? नहीं। अब आप याद कीजिए 2-3 दशकों पहले तक हिमाचल, उत्तराखंड में कई मंदिरों में पशु बलि की प्रथा थी। पशु प्रेमियों से लेकर सब ने सलाह दिया कि ये सब बंद होना चाहिए। भाई हमने तो बंद कर दिया, और जो भी अंधविश्वास या पाखंड है, जो भी गलत है, उसको भी दूर करेंगे। लेकिन क्या 3 तलाक से लेकर कुर्बानी तक यह सेकुलर गैंग जुबान खोलेगा? हिंदुओं को सब सलाह देंगे, लेकिन जब मुसलमान की बात आती है तो कहते हैं कि इनका आंतरिक मामला है, धर्म का मामला है, हमें हस्तक्षेप करने का क्या हक है? दोस्तों यदि आपको इस वीडियो से पूरा विषय समझ आ गया होगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सब तक ये संदेश पहुंच जाए। जय हिंद, जय भारत।